नमस्कार। अंजलि की रसोई में स्वागत है आपका। आइए देखते हैं खांसी की दवा। 4 चम्मच घी, लौंग, काली मिर्च, अदरक, गुड़, इन 5 चीज़ों से बनाएंगे हम खांसी की दवा, जो खांसी में आपको तुरंत ही राहत देगा। गुड़ को तोड़ लेंगे अच्छी तरह से और काली मिर्च और लौंग को कूट लेंगे और अदरक को घिस लेंगे। इस दवा को आप भी बनाकर एक बार देखिए, बहुत ही असरदार दवा है ये। एक पैन को गरम करने के लिए रख दिए हैं। अब उसमें घी डालेंगे, गरम हो गया है। खांसी में तुरंत आराम देने वाला ये दवा है। इन 5 चीज़ों से खांसी में बहुत ही जल्दी आराम मिलता है। घी गर्म होने के बाद घिसा हुआ अदरक हम डाल दिए हैं। बदलते मौसम के साथ हमेशा सभी के घरों में खांसी, सर्दी, जुकाम लगा ही रहता है। बच्चों को भी आप ये दे सकते हैं बना के घर में, छोटे बच्चों को भी दे सकते हैं। अब जो कुटी हुई काली मिर्च और लौंग थी उसको डाल दिए हैं। अब इसको थोड़ा सा गर्म होने के बाद इसमें गुड़ मिला लेंगे और अच्छी तरह गुड़ को पका लेंगे। इसमें गुड़ अच्छी तरह मेल्ट हो जाएगी। इसको धीमी आंच में बनाना है, लो फ्लेम पे बनाना है। मीडियम फ्लेम या हाई फ्लेम करेंगे तो गुड़ मेरा जल जाएगा। आपके घर में भी अगर खांसी हो किसी को तो आप बना के दीजिए, जल्द ही आराम मिलेगा। अब गुड़ मेरा मेल्ट हो गया है, आप देख रहे हैं। इसी तरह से इसको अच्छी तरह पकाना है। अब इसको एक कटोरी में निकाल लेंगे। और इसे हल्का ठंडा होने पर खाएंगे। ज़्यादा ठंडा होने पर खाएंगे तो अच्छी से फ़ायदा नहीं करेगा। आप वीडियो को पूरी तरह से देखिए और मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब